Vasudevaya Gauranandaya Haritaya Karave Krishnaya Krishnamataya Tadamataya Namo Namah. So today actually is the 100th anniversary of the appearance of Sri Swarup Siddhanta Goswami Maharaj. So a little bit what I've heard from Gurudev and Vaishnavas that I'll try to repeat. So Maharaj appeared in Bangladesh. So his childhood name was Shiv Shankar. He appeared in a very, very wealthy family. And also he has too much relationship with our father Gurudev. So that history will tell. So as a child, he was very religious, especially when his sadhu would come near, then he would always go there with his friends and ask many inquiries, taking some shastra with him. But many times started he met, but he was not satisfied by their answer. But that time, as a matter of good fortune, Bhakti Goswami Maharaj, one of the main sannyas disciples of Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur, came preaching in that area. And young Shiv Shankar went there and inquired from him, and he was completely satisfied by his answers. Therefore, Swarup Siddhanta Goswami Maharaj's whole life is spent with Pujapad Balaji Maharaj. From the beginning, he joined the Mahat by his preaching, and together they formed that their society and preached all, especially around Orissa and Bengal. So, whole life, Pujapad Swarup Siddhanta Maharaj remained under the Anugrahya of Bhaktivinoda Balaji Goswami Maharaj. So, when he came and joined the Mahat, that time he saw, all the sannyasis, even the brahmacharis, they know so many languages, they're so much expert in all different types of things. Blind little foolish, I never went to school. Then he returned back to his village and joined law. That time Param Gurudev, when he heard that his boy had gone back, then Param Gurudev went there to his village and by force called him back to the Mahat. There were whole life, which is why sisters, Siddhanti Maharaj had so much affection towards Param Gurudev and his Vidhan Samiti. So I heard Bhakti Vivek, Balaji Maharaj was very, very, like Jita Maharaj was like very big, very tall, but also very ferocious. So actually, because that's why he was always with him then, Balaji Maharaj was always beating. So he never said anything, but the other disciples went and complained to Prabhupada. Well, Bhakti Maharaj is very ferocious, he's always beating his young boy, this is not good. That time everyone was about to go out to preach before the Gaur Purnima festival. So Prabhupada called Swarup Siddhanta Maharaj, his brahmachari name was Siddha Swarup Brahmachari. Then Prabhupada asked him, oh Siddha Swarup Brahmachari, you're going on prachar, who will you go on prachar with? This young brahmachari said, I'm going with Bhakti Maharaj, of course. Who else would I go with? And Prabhupada was so, even his beating, so his body was bleeding sometimes, some bruises were there. Prabhupada was so pleased by his answer, he put both his feet on his head because he had so much mystery in Vaishnava. But we are not like that. The Gurudev says in Kali Yuga, the Guru has to use 90% of his energy just to fill the material desires of the disciple and give him so much prestige and prestige that the disciple doesn't run away. But in high class of Vaishnavas, we see the opposite. Even though Vaishnava may chastise, may beat the Vaishnava, the real disciple always thinks, this is for my benefit. Therefore, who is a disciple? One who accepts the discipline of the Guru happily. That person is a disciple, otherwise he is not a disciple. Therefore, whole life, Pujapad Swarup Siddhanta Maharaj stayed together with Pujapad Balaji Maharaj. One time they went, Prabhupada Saraswati Thakur sent one preaching group to Bangladesh and preaching around Dhaka, they called one big meeting in the town hall. They invited all the wealthy persons, the barristers, the lawyers, the doctors, the politicians, and the kirtan was going on, and the lecture was going on. Then someone asked Swarup Brahmachari, Siddha Swarup Brahmachari, to please speak something. So that time, Maharaj, he stood up and he said, oh, this Vivekananda, this Rabindra Tagore, he is Ram Chagal. Chagal means God, and Ram Chagal means who has a big beard. And Vivekananda, he is Avivekananda, he has no discrimination whatsoever. So
So immediately there was like a riot in the assembly. People began throwing chairs, shouting. Because in Bengal there's two Bhagwans. One is Rabindranath Tagore, another one is Vivekananda. Rabindranath Tagore got the Nobel Prize for Literature. And Vivekananda, he spread his holy mission all around the world. Therefore, when Sri Sadani Maharaj began saying this, there was a huge disturbance. So that sannyasi, he sent a telegram to Prabhupada. Of this brahmachari, he has single-handedly destroyed the preaching in the whole of Bangladesh. And Prabhupada, when he heard what had happened, Prabhupada gave an answer. I'm very happy at least one of my disciples has understood what is prachar and how to preach. He said, because I'm coming there just now and I will prove that every single thing he said is completely correct. Therefore, sometimes we see Gurudev also does that. By force, he makes some controversy. And in that controversy, like Guru Maharaj is saying something about Vaishnava Tattva, then 3-4 days, everyone talking Vaishnava Tattva, Vaishnava Tattva, Vaishnava Tattva. Therefore, Maharaj gave a chance for Prabhupada to come and give real Siddhanta. So I heard that Maharaj, he took sannyas, but Maharaj was very, very strict. That's what he used to tell me. Even that time we were so busy, we had no time even to touch our mouth. Only a few rounds were chanted all day, Vaishnav Seva, Vaishnav Seva. Because Maharaj himself did so much Vaishnav Seva. Parangurudev, Gurudev always tells the story of Parangurudev. When they were collecting for the Mulmat for Prabhupada, that time they would collect some sabji. And there was two bags of sabji, one big bag and one small bag. Then Siddhartha Brahmachari said, I'm small, therefore I will take the big bag. And Parangurudev said, because you're small, you take the small one, I will take the big bag. Therefore, you should fight for Guru Seva. And these days, we are fighting not to do Guru Seva. We are complete opposite. Therefore, Maharaj was very, very strict. I heard if any Brahmachari would not come for Mangalati, then Maharaj would say, this man is not for you, better you go outside. Better you go outside. Therefore, maybe not so many brahmacharis were living in the month, but those ones that live must become very qualified. Unless we perform sadhapajan, unless there's some enthusiasm to perform sadhapajan, then how we can reach Krishna? Not possible. So Maharaj is also very, very learned. The Vedanta Sutra is described Asuryam Brahma Sutra Nam Paradhata Vidinaya. It's described as Srimad Bhagavatam is the natural commentary of the Vedanta Sutra. Therefore, Pujapad Srirup Sadandi Maharaj, he took the 550 sutras of the Vedanta and he went through the Bhagavatam to find out which verses of the Bhagavatam describe and give commentary on which verse of the Vedanta. Therefore, Maharaj, he made a great contribution in literature. He gave the translation of the commentary of Sri Baladeva Devotion in the Gita. He translated many of the Upanishads. The Sadhu Dashini, he gave that translation also. He translated Govinda Bhasya of Sri Baladeva Devotion also. Many Upanishads he also translated into Oriya and Bengali. There were big contributions he made. So Maharaj is especially famous for that also. Also he was very expert cook. So when our Padam Guruji entered Vijayalila, that's how they called Sri Sri Sadandi Maharaj, and he performed some samadhi. And also he gave all different, because Maharaj studied law before. Therefore, after the disappearance of Padam Guruji, then Sri Sri Sadandi Maharaj, he called all Gurudev, Sri Pujapad Bhava Maharaj, and he made the charter, the legal documents to protect the Samiti, and gave them some instructions how to manage. Therefore, on this day, Guru Maharaj always says, we're so much indebted to Sri Sadandi Maharaj, because at that time we had no father, but he gave us so much support and so much nourishment. Thereby, when he left this world, Maharaj gave instructions, no Samadhi, no Samadhi. Therefore, the Samadhi is not available. If you read this new copy of the Harmonist, very, very powerful instructions he gave. If you read, actually I read, I also became astonished. So much deep understanding he gave on the meaning of the disappearance of Guru. He said, at the time of the disappearance of Guru, you can understand at that time who was the real disciple and who only came for some
self-benefit. They want to ask you all to read the harmonist, those instructions, very, very strong. He said, at the time of my disappearance, I request that no one should work even one iota against my mission. If you cannot work forwardly, I request you should go outside and get married, or go somewhere and do nirjana bhajan, but don't disturb the mission that I have established. So, if I made any mistake, please forgive me. Satyananda Gaura Hari Ki Jai. Sri Bhagavan Sri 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 Gandhi Goswami Maharaj Ki Jai. चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः गुरवे गौरचन्द्राय राधिकाय इष्टदलय कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः नमो गुरुदेवाय धीमते सोममूर्तये श्री श्रीमद्भक्ति स्वरूप सिद्धांति प्रभव श्री महात्मने बल हरि कृष्ण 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 हरि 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 राम हरि राम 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 हरि हरि। सर्वप्रथम मैं समंत्र ज्ञान पदार्था नितांत अभिन्न कलेवर मेरे गुरुपाद पद्मनि त्रिलाव प्रविष्ट विष्णुपाद अशोधर श्री श्री श्रीमद भक्ति श्री रूप सिद्धांत गोस्वामी महाराज को चरण कमल में अनंत साष्टांग दंडवत प्रणाम करता। तत्पश्चात मेरे शिक्षा गुरुपाद पद्म परिपराज आचार्य त्रिदंड स्वामी श्री श्रीमद भक्ति वेदांत नारायण गोस्वामी महाराज को चरण सरज में श्रद्धा पुष्पांजलि प्रदान करता। उपस्थित प्रणाम। आज मेरे गुरु जी के सत्ता फांसी की पूर्ति है। मैं अपना जीवन को अहोभाग्य समझता हूँ जबकि ऐसे गुरुपाद पद्मों का दर्शन उनका चरणाश्रय करने का सौभाग्य मिला है। यदि गुरुदेव का जो आदर्श उनका जो भजन ये दुर्भाग्य है जो जीवन में गुरु जी का कोई भी आदर्श को हम जीवन में आचरण नहीं कर पाए। एक सौभाग्य है ऐसे वैष्णवों का दर्शन मिला। इसलिए हमारे प्रभुपाद का शिष्य कहते थे कि प्रभुपाद का जितने गण है ऐसे कभी हुए नहीं और कभी भविष्य में ऐसे जान कभी आए नहीं। ये बात को पुनः पुनः कहा करते थे क्योंकि प्रभुपाद का जितने ग्रंथ है वो साक्षात महाप्रभु का प्रेरित होने का जैसे श्रीमद महाप्रभु संवाद सदस्य था सभावदय अपना पूरा परिक्रमा को लेकर के महाप्रभु आए उसी तरह जब श्री भक्तिसिद्धांत सरस्वती गोस्वामी प्रभुपाद को स्वयं राधा रानी जो कि राधा रानी की नयन मणि मंजरी राधा रानी स्वयं आदेश देती है कहते नयन मणि मंजरी जाओ जगत में जी कृष्ण विमुखता प्राप्त करके संसार में कितने दुख उठा रहे हैं तुम जाओ जीवों को प्रति कृपा करो उनका नयन मणि आपका मणि है मतलब राधा रानी की कृपा शक्ति ही दृष्टि शक्ति व इच्छा शक्ति व राधा रानी की कृपा शक्ति ही यदि साक्षात भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी प्रभुपाद के रूप में आए कहते तुम अकेले मत जाया करो तुम पूरा अपना परिकर को लेकर जाओ। इसलिए प्रभुपाद भी पूरा अपना परिक्रम को गोलोक वृंदावन से ही उतार करके लाते हैं नहीं तो ब्रह्मांड कार्य की शक्ति धरे जने जने हम सुनते हैं
महाप्रभु का जो परिकर ब्रह्मांड को भी एक एक ब्रह्मांड को कारण कर सकते, लेकिन यह चीज श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी प्रभुपाद का भक्तों में दिखाई पड़ता। एक शिष्य एक तरफ में गए तो पूरा तोड़ फाड़ उन्होंने बचा दिया। देखो हमारे भक्ति प्रदान स्वामी महाराज, देखो विदेश में गए तो पूरा तोड़ फाड़ बचा दिया, संपूर्ण विदेश लोगों को पूरा आकर्षण करके लिए ये भी साधारण बात है। इसलिए उनको उनको भगवान का सत्तावे अवतार बताया जाता है, ये कोई साधारण बात नहीं। इसलिए जिस समय गौरव दास महाराज, जगन्नाथ दास महाराज, भक्ति विनायक ठाकुर, इन लोगों ने प्रभुपाद के ऊपर बहुत दायित्व देखे गए, बहुत कुछ दायित्व देखे गए, लेकिन ये लोग जो अंदर ध्यान हो गए प्रभुपाद मायापुर में बैठ करके बड़े दुखी हो गए के बैठे होंगे, हमारे गुरुवर्ग मेरे ऊपर बहुत कुछ दायित्व देकर गए, ये करना वो करना ये करना, लेकिन मैं अकेला हूँ, कैसे गुरुवर्गों का आदेश को मैं कैसे पालन करूँ, बड़े दुखी हो रहे थे। तो उन्होंने अपना स्वप्न समाधि में दर्शन किया, हमारे गुरुवर्ग प्रकट हो गए, महाप्रभु परिकर के साथ में प्रकट हो गए, महाप्रभु बता रहे थे तुम कोई चिंता मत करो, तुम सोच रहे हो अकेला, हम अकेला क्या करूंगा, कोई चिंता मत करो, केवल तुम प्रचार करना प्रारंभ करो, मैं जन बल अर्थ बल राज्य बल सब कुछ तुम्हारा पीछे पीछे हम तुमको मदद कर रहे हैं, केवल तुम शुरुआत करो। तो प्रभुपाद कहते हैं उसी समय मेरे अंदर में जितने उत्साह था सौ गुना ज्यादा उत्साह आ गया, मैं तो अकेला ही सोच रहा था, लेकिन महाप्रभु ने स्वयं कहा मैं अपना निजजन को भेज रहा हूँ। इसलिए सचमुच से प्रभुपाद का जितने गण है ये कोई साधारण नहीं, इस अर्थात महाप्रभु का प्रेरित निजजन है, इसलिए प्रभुपाद का गण कोई साधारण व्यक्ति नहीं। एक एक व्यक्ति का अंदर में क्या अद्भुत शक्ति है, प्रभुपाद मान एक स्पर्श मणि थे, जैसे स्पर्श मणि को पास में लोहे आने पर सोने बन जाते हैं। इसलिए देखो हमारे भक्ति सिद्धांत बावन गोस्वामी महाराज कितने साल में आए, कभी आठ साल उम्र में, भक्ति मुझे संत गोस्वामी महाराज ग्यारह साल में आए, कोई आठ नौ दस कितने दिनों उम्र में आए, देखो उनसे किसके हरिनाम प्राप्त हुआ, अगर किसी को दर्शन ही हो गया और कुछ नहीं, उनका समय जो दर्शन हो गया, ये लोग इतने धुरंधर बने, इतने विश्व ब्रह्मांड में उथल पुथल इन लोगों ने बचा दिया, केवल इनका संस्पर्श से ही समझो तो प्रभुपाद कैसे थे, उनका शिष्य वर्ग कैसे थे। इसलिए कोई ये साधारण नहीं थे, इसलिए उन लोग का घर में मेरे गुरुपाद वर्ग भी एक अन्यतम है। इसलिए ये जन्म फिर प्रभु भंडार में साधारण घर में जन्म नहीं हुए, तो बहुत बड़े पैसा वाला घर में जन्म हुए। कैसे उनको कह रहे थे, मेरे पिताजी एक मिठाई दुकान मेरे लिए घर छोड़ दिया था, जितने मिठाई खाना एक महीने के बाद जो कुछ होगा बिल मुझे दे देना, मतलब इतना पैसे वाला थे जितने खा और बाद में बिल भेज देना। इसलिए कहती है जन्म से ही जिस समय वो जन्म हुए, कहते जन्म से ही बचपन से इनको अंदर से सारे दिव्य लक्षण दिखाई देता था, इन्होंने उसी समय ब्रिटिश विरोध में उन्होंने लड़ाई किया है, स्कूल में थे उस समय, कहते बचपन से ही उनके हृदय में अगाध ब्रह्म जिज्ञासा, इनको अंदर ब्रह्म विषय में बचपन से ही उनको अंदर प्रश्न उठता था, जब कोई सुनते थे कोई धर्म प्रचार का आए तो वे अपना पूरा दोस्तों को लेकर जाते थे, और वहां पर जिस समय उठे मॉनिटर स्कूल के जिस स्कूल को उसमें मॉनिटर थे, इसलिए उस समय कहीं भी धर्म विषय वो सबको लेकर जाते थे, सबको प्रश्न करते थे धर्म को विषय में, जब उनको स्कूल में भर्ती कर दिया गया तब मास्टरों के साथ में लड़ाई हो गया धर्म विषय को लेकर, उन्होंने प्रश्न करते थे मास्टर को, फिर लड़ाई हो गया तो ऐसे लड़ाई हुआ उस समय धार्मिक थे, लेकिन उनका प्रश्न का कोई जैसा जैसा कोई उत्तर नहीं दे पाते थे, इसलिए उन्होंने स्कूल छोड़ दिया, फिर मास्टर क्या पढ़ाई हुई थी इनको साथ में लड़ाई होना जैसे भक्ति पर क्या कैसे उनको समय बात जीवन के शुरू होता था, इसलिए उन्होंने छोड़ दिया वो स्कूल ही छोड़ दिया, कहती है वहां प्रश्न का कोई उत्तर नहीं दे पाते फिर दूसरे स्कूल में भर्ती थे, ऐसे ही लेकिन उन्होंने जथा जब
पर इससे उनको नहीं मिला था भगवत विषय, लेकिन जब हमारे भारतीय गोस्वामी महाराज प्रभुपाद द्वारा प्रेरित होकर के जब उन्होंने पूर्व बंगाल को प्रचार करने गए, तो पूर्व बंगाल को प्रभुपाद कहते थे कि दूसरे वृंदावन है, महापुरुष वहां पर गए थे, घर घर में महापुरुष का पूजा आए, पूर्व बंगाल में जो भक्ति की भावना है वो कहीं नहीं मिलता है। क्योंकि जब वहां पर संत लोग जाते थे, स्त्रियों में इतने भक्ति की भावना, संतों के चरण धोकर के अपना केशों से उनका चरण को पोछते थे, उनका फिर भक्ति भावना इतने कठोर भावना, घर घर में संतो जाने पर हर घर में संत की ध्वनि, हर घर में बड़े उनको उत्साह पर उनके संतों का बड़े आदर करते थे। इसलिए कहते हम जब भारत महाराज गए तो उनको कानून सुनाया पड़ा, कोई एक बहुत बड़े संत आए। अभी महाराज बोल रहे थे ना, भारत महाराज देखने पर इतनी लंबे चौड़े थे, जब हजार हजार लोग होते थे, जब उनका हई होना बंद करना कठिन होता था प्रभुपाद को, तो उन्हें भारत महाराज को खड़े करते थे। केवल इनको खड़ा करना ही है, अगर इनको खड़े कर दिया तो लोग इनका सामना लंबे चौड़े इतने बड़े साधु को देख करके अपने आप चुप हो जाते थे। तो इतने बड़े साधु, इतने लंबे चौड़े, अपने आप चुप हो जाते थे। खैर प्रभुपाद बुलवा करके, क्योंकि भारत महाराज बहुत मिट्टी भाषी थे, मिट्टी भाषी थे, खैर प्रभुपाद बात करते मतलब ऐसे प्रभुपाद का कारण लोग थे। इसलिए जब उन्होंने सुना तो एक संत आए हैं, जो संत कभी गीता को ऊपर में, भागवत को ऊपर में, वेदांत सूत्र को ऊपर में क्या लेक्चर दे रहे हैं, सारा दुनिया को पागल बना रहे, मुक्त कर रहे हैं, क्या दिव्य लेक्चर दे रहे हैं। किसने आकर के हमारे गुरु जी को बोले, गुरु जी को बोले तो गुरु जी वहां पर गए, जब गुरु जी गए तो उनका उसी दिन जो वो लेक्चर दे रहे थे, ज्ञान मध्वयम ब्रह्मेति परमात्मेति भगवान की शब्द। इसी श्लोक को वर्णन भारत महाराज व्याख्या कर रहे थे, कहते वो जो भगवान है वो अद्वय ज्ञान कर तत्व भगवान, भगवान दो नहीं, भगवान केवल एक ही है, जो ईश्वर परम कृष्ण सच्चिदानंद विग्रह अनादि आदि गोविंद सर्व कारण कारण और कृष्ण स्तु भगवान स्वयं, वो भगवान एक भगवान, लेकिन वो एक भगवान था। फिर जब जब ब्रह्मोपनिषद तत्व प्रसिद्ध हुआ, जिसको निराकार मिट्टी से लोग जिसको ब्रह्म कहते हैं, या तो भगवान का अंग कांति है, जिसको आत्मा कहते हैं, यानी भगवान का अंश है, लेकिन कृष्ण कौन है, महाप्रभु कौन है, कहते सड़ अयम स्वयं अयम, इसलिए वही, इसलिए कृष्णा पर कृष्ण से छोड़कर कोई पर तत्व नहीं। लेकिन आप लोगों का जो धारणा है, साधारण भारत में दुर्गा को पूजा कर रहे हैं, कोई शंकर जी को पूजा करते हैं, कोई देवी को पूजा करते हैं, कोई गणेश को, इसलिए हमारे भारत में बहुत ही धर्म के विषय में बहुत गड़बड़ी है। सारा दुनिया देवा दिन को कोई बोलते शंकर ही भगवान है, तो देवी मैया ही सब कुछ है, कहते हमारे गणेश ही सब कुछ है, लेकिन पहले हमारे जीवन में मुझसे सुना है कि नहीं, कृष्ण केवल अद्वैत ज्ञान पर भगवान कृष्ण है, जितने सारे देवा देवी है सब रूप प्रकाश है, जिसको जिस रूप में नियुक्त किया, जैसे नौकरी में वो लोग करते हैं। पहले बार ये चीज जो गुरु जी ने सुना, सुन करके आश्चर्य लगा, तो उन्होंने गुरु जी ने कहा ऐसी इनको हम अपना कॉलेज में बुलाएंगे, कॉलेज में इनका एक दिन हम लेक्चर सुनेंगे। तो उन्होंने अपना कॉलेज में उन्होंने बुलाया, और जो बुलाया उसी दिन था ये विवेकानंद का जन्मदिन। अभी महाराज बोल रहे थे हमारे देश में विवेकानंद को साधु अगर कोई है एक विवेकानंद करके क्यों उन्होंने विदेश देखा है इतना, और उसी समय उन्होंने जो लेखा लेखा पड़ा सीखा इतने उच्च शिक्षा उसको प्राप्त नहीं था। कहते उनको केवल विदेश में केवल जीरो को ऊपर में उनको पूछा बोला तो उनको कोई सब्जेक्ट नहीं दिया गया, केवल जीरो को ऊपर में बोले तो उन्होंने जो लेक्चर दिया लोग सुन सुन दर्द हो गए। साधु नाम में केवल विवेकानंद को जानते थे, और भगवान नाम में कहते राम कृष्ण सका राम से कृष्ण कलयुग में राम कृष्ण है, इसलिए ये थे विवेकानंद का पाठ था। हाँ वहां पर उसी दिन उनका जन्म तिथि, उसी तिथि पर उन्होंने भारत महाराज को वहां पर बुलाए, और उनको प्रश्न था आप सनातन धर्मों को ऊपर में
लिए, तब उन्हें सनातन धर्म को करने बताते हुए उन्हें गीता भागवत से श्लोक उठा करके और गीता का जो पहला श्लोक धर्म से इसी श्लोक को लेकर के भारती महाराज विश्वनाथ का बलदेव का मध्वाचार्य का विचार डेढ़ घंटा तक एक श्लोक ऊपर में ऐसे उन्होंने व्याख्या किया, ऐसे हरी कथा बोला प्रभुपाद का गढ़ में, जिसको मेरे गुरु जी बोल रहे हैं मैं तो सुन सुन कर उसी समय मेरा प्रभाव हो गया, मैं सोच गया और घर नहीं रहूंगा, इन लोगों के साथ में मैं साझो भर के चला रहा था, उनको हरी कथा सुन करके मान प्राण चित्त उनके चरण ही हमने समर्पण कर दिया। और मैं किसी तरह से घर में बड़े कठिन से निकल गया, रात को ये रात भर मैंने इसी विषय में सोचते रहा, यह साधु और उनके कीर्तन क्या था गोपीनाथ मामा निवेदन उनको बड़े सुरील कंठ था और कीर्तन करते हुए इस ब्रह्मचर्य को नाचते हैं, खूब सुंदर कंठ था उसमें बड़े उत्तर से नृत्य किया और साधुओं को नाचते हुए देखा, तो जिंदगी को हम देखे साधु लोग नाचते हुए, अरे साधु लोग नाच रहे हरिनाम करके, क्या उनका हर कथा कीर्तन स्वरूप देख करके हर तरह से उनको तो जन्म बीत गया। फिर सवेरे सुबह से आ करके फिर हम देखा भैया हम तो छोटा बच्चे हैं, क्या मुझे ये साथ में लेकर के जाएंगे, इसलिए उन्होंने देखा किसको बोलू, देखा ये छोटा सा कोई बच्चा है, कहते इसको साथ में कुछ बात कर सकता हूँ, कहते हाँ बात कर सकते हो, तो उनको अकेला लेके तो बोले कहते मैं भी उन लोगों के साथ में साधु बनना चाहता हूँ, क्या आप साथ में लेते होगे, तो बच्चे पकड़ने वाले साधु ये वो तो इसीलिए आए थे, इसलिए प्रचार कर रहे थे, कुछ बच्चे मिले हम उनको पकड़ भजन करें, कहते हमारा प्रचार सार्थक हो गया, कम से कम एक तो एक बच्चा तो मिला, इसलिए भारती महाराज के पास गए, भारती महाराज ने कहा अब तुमको साधु बनाए, बात प्रचार हो गया वहाँ पर जितने बहुत बड़े लोग घर के उनको पिता है वो कार्य कर दिया, ये चाहता है सीख सकता बचपन का नाम ही साधु बनने के लिए, अभी साधु को साथ में जाना चाहते तो उन्होंने पुलिस में रिपोर्ट कर दिया, ये संतो लोग आ करके ये बच्चों को पकड़ के लिए आए और हमारे बच्चों को भाव बनाकर ले जा रहे हैं, और जब ये चाहने के तैयार इस समय उनको एक नदी पार होना, नदी पार होते समय देखा वहाँ पर पार होते समय पुलिस सब खड़े और इनको जो जबरदस्ती पकड़ करके और साधुओं को ये घर बनने ले गए, कहते साधु बने क्या लेखा पढ़ा सीख रहे थे नौकरी कर रहे शादी विवाह करके साधु बनने के लिए जा रहे, उनको जो जबरदस्ती पकड़ करके ले गए, जब पकड़ करके उनको ले गए अभी कहते रघुनाथ दास गोस्वामी का जीवन और मेरे गुरु जी का जीवन में करके बिल्कुल सुनता है, ये बहुत बड़े घर के अभी ये पेशाब करने के लिए जाए तो पीछे लोग गए, तीन चार लोग लगा दिया, ताटी करने के लिए जाए तीन चार लोग तो पीछे पीछे जाए, ये भाग नहीं जाए घर से बाहर इनको निकलने नहीं देते हैं, हमें कहते साधु बन चले नहीं जाए एकदम उनको पीछे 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 लोग लगा कर रहते बहुत पैसा वाला करते हम किसी तरह से उनको घर से निकलने नहीं देना चाहते हैं, लेकिन उन्होंने देखा अगर मैं ऐसे करूँ तो बहुत कठिन मेरे भजन करना और घर से निकलना, तो उन्होंने क्या किया एक दिन उन्हें नाटक रचाए, तो ये साधु लोग पता नहीं कहाँ से आ गए उल्टा सीधा पता नहीं क्या बोल करके फिर खबर उन्होंने खराब कर दिया और बोले साधु बनने के लिए साधु बाद में कुछ नहीं बनता बेकार है साधु बाबू हाँ गला से माफ डाल दिए लेकिन कभी कहा साधु लोग आ करके खबड़ी खराब कर दिए, उनने जब ऐसे नाटक बताए उन लोगों ने सोचा साहब उसका बुद्धि सही हो गया अभी बुद्धि सही हो गया, तो उन्होंने बड़े दिन तक घर में घर से बाहर जाने नहीं देते थे, अभी गुरु जी ने बहाने बनाया कि तुम्हें बड़ा दिन हो गया मैं अपना बेहतरीन घर में एक दिन जाना चाहता हूँ, बड़ा दिन हो गया घर में बैठ कर के पिता बिना सचमुच इतना दिन हो गया घर से बाहर नहीं जाने दिया, ठीक है तुम बेहतरीन घर में घूम कर का बात उस समय आटे से ले लिया था भारत महाराज का बेहतरीन घर का जाने का बहाना बना करके मैंने छुप करके वहां से गया तो चला गया प्रभुपाद के पास में, उन लोगों ने पता लगा दो दिन बाद में शिव शंकर आया है तो नहीं
यहाँ आया नहीं, फिर तो हल्ला हो गया, फिर वो भाग कर चला गया। लेकिन भाग कर तो बहुत चले गए, आस पास में रहे नहीं। पूर्व बंगाल से कहाँ आ गए, वेस्ट बंगाल, बंगाल में आ गए, वेस्ट बंगाल में आ गए। फिर उनके पता लगा करके पता लग गया, फिर तो कोशिश किया लेकर दो बार ले नहीं पाए। फिर बाद में हमारे भारत में आम लोग का धारणा है कि साधु कौन बनते हैं, जिसको खाना पीना नहीं मिले, जिसका घर बार ठीक नहीं, वही लोग घर बार छोड़कर साधु बनते हैं। हमारे भारत के लोग भ्रम धारणा है। लेकिन हम उस समय हमारे कुछ तो लिखा पड़े थे, कलर भी पड़ रहे थे उस समय। लेकिन जब वो प्रभुपाद का शिक्षण में आए, जब प्रभुपाद का घर को देखा, संस्कृत में बात कर रहे थे, अंग्रेजी में बात कर रहे थे, जब बैठ करके किसी विषय पर विवेचना करते हैं, प्रभुपाद जब हरि कथा बोलते हैं, बड़े बड़े विद्वान दिमाग चटा जाए। हमारे महाराज जी बोलते थे, जब प्रभुपाद का जन्म, जब भक्ति रखने से महाराज जी बोलते थे, जब एक जगह बैठते थे, हमारे महाराज जी बोलते हम एक कोने में बैठते थे और हम विचार को सुनते थे। हम लोग उनको विद्वत रखा कोई था नहीं पा रहे थे, वो किस विषय पर क्या बोल रहे, क्यों बोल रहे। हमारे महाराज जी बोलते तो उस समय हम था नहीं पाते थे, बात का जड़ नहीं, किस विषय को लेकर डिस्कस करना है। इसलिए मेरे गुरु जी कहते हैं, जब मैं मंदिर में आया, देखवा ईद भावारी सब क्या क्या बोलते हैं, अद्वैत अद्वैत सत्य सब जो शब्द है, जिसको डिक्शनरी ढूंढने पर भी नहीं मिलेगा, ऐसे शब्द प्रभुपाद का गण बोलते थे। हम तो सोच रहे थे साधु हो सकता ना हो गए, लेकिन प्रभुपाद का इस शिष्य का लेक्चर उनके सुना, वो ऐसे ऐसे हुआ अंग्रेजी में शब्द प्रयोग कर रहे थे, बोले हम दीक्षित आए ढूंढने पर हम शब्द नहीं सुन सकते। प्रभुपाद ऐसे शब्द का व्यवहार करते थे, कितने हाई हाई शब्द है, कितने हाई हाई शब्द। मेरे गुरु जी ने देखा, कहते इतने कम लिखावड़ा सीख करके इनको साथ में रहना चाहिए थे, कि ये मैं कोई था नहीं पा रहा हूँ, इतना काम लिखा बड़ा सीकर के हम साथ नहीं बन सकते। फिर गुरु जी फिर दिलवा गए, फिर कलेज फिर गोखिला से बोला लॉ पढ़े उन्होंने। जब लॉ पढ़े थे हमारे भक्ति प्रज्ञान कैसे हो साहब महाराज सुना, जब प्रचार करने गए उस समय उनको लॉ खत्म हो गया, उनको लॉ पेपर देना था, उस समय उनको साथ में भेट होगा। उन्होंने कहा बहुत उन्होंने पढ़ लिया और पढ़ने का जरूरत, चलो बहुत जीवन बिता दिया, जीवन दुर्लभ जीवन है, पता नहीं किस समय क्या जीवन में हो गया, चलो भजन करने गए। फिर उन्हें फिर उनको पकड़ करके पुनः मंदिर में ले आया। इसलिए हमारे गुरु जी भक्ति प्रज्ञा के मार्ग को सिक्का गुरु जी मानते थे और बहुत उनको साथ में खुद की प्रेम भावना था। इसलिए हर गांव में ब्राह्मण समाज करके इसलिए अंतिम समय जो शहरी जुड़े उन्होंने आकर उनको सब कुछ संभाल दिया। और कभी महाराज बता रहे थे कुछ गड़बड़ी हुआ, उन्होंने पुनः वेदांत समिति को सभी को बुला करके संघर्ष करवा करके चलो व्यवस्था उन्होंने बनाया, उन्होंने सब कुछ उन्होंने किया। इसलिए महाराज साहब उनको विशेष विशेष संपर्क करा। इसलिए ऐसे ही गुरु जी का बहुत सारे चरित्र है। अभी हम लोग घर में कुछ सांप और कुछ सुना चुका, अभी हम लोग दर्शन करने के नारद जाएंगे। मैं अपना जीवन बहुत भाग्य समझता हूँ, ऐसे महापुरुषों का दर्शन करना सहित हुआ है। लेकिन दुर्भाग्य पर नित्य है, इसलिए शिष्य भी नित्य है, किसी न किसी जीवन में प्रभुपाद जी की बात करते थे, हमारे गुरुपाद सभी भी ये बात होता जो हमारा चरण में सरना प्रथम हो गया, जो हमारे प्रदेश को सचमुच से चरण करके जब तक हम उनको भगवान का चरण में राधा गोविंद के चरण में नहीं पहुंचे जगत के लोग है जो कि इतने को बता सकते हैं हमारे चरणा जो आश्रय ग्रहण किया है, जब तक हम प्रभु के चरण में नहीं पहुँचाएंगे तब तक नहीं छोड़ेंगे। इसलिए इस सब के साथ श्री प्रभुपाद नए ज्ञान है, सारे हिंदू जगह सारे परिवार है, हम लोग अहोभाग्य है जो कि हम उनके शरण में आए। इसलिए आज सुधा जन्मदिन महाउत्सव पर उनको शिक्षण में हम पुष्पांजलि प्रदान करते हैं और आप लोग से प्रार्थना करते हैं, आप लोग आशीर्वाद करो जैसे हम उपदेश आदर्श भजन को इस जीवन में आचरण करके ये जीवन को जैसे हम धन्यवाद धन्य बना सके।
कुछ लोगों की दीक्षा होने वाले थे हमारे इनिशिएशन पर टूडे इनिशिएशन समथिंग डाउन